हेलो फ्रेंड सिल्वर सिटी फूड को आपण मानक स्वागत। आज मु आपण मानक पई नेके आछि सबु ओडिया घर मानकर अति प्रिय कखारु बड़ी। एटा टिके आमे छोट साइज रे पारिचु काईना से दिन खरा टिके कम थिला। नॉर्मली कखारु बड़ीटा बड़ साइज रे पड़ा जाए, आपण बड़ साइज रे भी पारि परिबे। चलंतु एबे तैयारी करिबा कखारु बड़ी। किंतु ता पूर्वरु मो वीडियोटी भल लगी लाइक शेयर और सब्सक्राइब निश्चय कर देबे।
ବିରି की एमती भलरे फेणिबे जिते भलरे फेणिबे ना बड़ीटा सेते हल्का हम और पाटी की भल स्वाद लगे। देखा चलतु आमर बिरीटा भलरे फेंटी है कि नहीं बड़ी पे अल्प हो आउ 5-10 मिनट आम भलरे फेणइले सेटा पानी ऊपर भासिले जानिबे जे भलरे फेंटी है। देखंतु आमे ओटे मसारी काटी के एमती नेइछु ताकू ओटे एमती जाली रे ताकू भलरे सेट कर देइछु। आ ऊपर आमे बड़ी पकेइबा। आपण पाखरे जदी मसारी जाली नाही आपण ओटे भल कपड़ा पतला कपड़ा नेकी पारी कर परिबे नले कुलारे आण देकी भी कर परिबे। बड़ी आमे सब भलरे पारी देला परे ताकू एमती खरारे 2 दिन सुखई दबा भलरे। देखो बड़ी के आम एमती छड़े देकी आउ थे नौटे 2 दिन सुखई दबा।